सबको पता चल गया पंछी की आवाजों के बारे में, सभी पक्षियों के बारे में। तो अब हम इंटरेस्टिंग सा काम करते हैं, ठीक है। मोबाइल से सुनते हैं भी कैसी कैसी आवाजें निकालते हैं पक्षी। क्या हुआ भाई, आपको क्या प्रॉब्लम है? नितिन, गलत बात है, नीचे रखना पैर अपने, ठीक है। साउंड ऑफ स्पैरो। तो सबसे पहले ना मैं आपको चिड़िया की आवाज सुनाती हूँ, ठीक है। ध्यान से सुनना। चिड़िया की आवाज सुनो। ये किसकी आवाज है? चिड़िया की। ये चिड़िया देखो, इसमें चिड़िया है ना, ऐसी होती है ना चिड़िया। यस मैम। कितनी प्यारी आवाज है इसकी। कैसे बोल रही है ये? ठीक है, अब मैं कौवे की सुनाऊं। तो अब आप सुन लो कौवे की आवाज। ऐड आ गई, कौवे की आवाज सुनो। ये देखो, ये कौवे की आवाज। ठीक है, और सुनाओ। साउंड ऑफ पिजन। बस चुप करो, अब इसकी सुनना दो। आप सुनो कबूतर की। आगे आप चुप रहोगे तो फिर ही सुनाई देगी ना। ये कबूतर की आवाज है। गुटर गूं ऐसे, ठीक है। कबूतर एक तो ऐड आ गया इसमें। ये सुनो, ध्यान से सुनो कबूतर की आवाज, ठीक है। अब मैं आपको सुनाती हूँ साउंड ऑफ पीकॉक। पीकॉक क्या होता है? मोर की आवाज। इसकी आवाज भी बहुत अच्छी होती है, ठीक है। पहले सुन लो, फिर निकाल के बताना। ये मोर है, देखा है मोर होता है ना हमारे गाँव में। चलो आप यहाँ निकाल के दिखाना आवाज, मोर की आवाज। ये हो गई मोर की आवाज। चलो बैठ जाओ। साउंड ऑफ हैंड। अब आपको मैं मुर्गे की वहाँ बैठो, पुत्र वहाँ बैठो, मुर्गे की आवाज सुनाऊंगी। क्या बोलता है? सामने होके भी बना लूंगी। ये आवाज हो गई कुक्कड़ की, मुर्गे की आवाज। अब और किसकी सुननी है बताओ मेरे को, उसकी निकालो।